अगर आपकी बिल्ली भी नाराज है तो उसे कैसे मनाएं? बिल्ली इंसान की तरह एहसास रखने वाला जानवर है। बहुत से लोग बिल्लियों को बहुत प्यार और लाड से रखते हैं और अगर वो रूठ जाए तो उसका दर्द सिर्फ कैट लवर्स ही समझ सकते हैं। अगर आपकी बिल्ली नाराज है तो उसके पास जाकर शांति से बैठ जाए। उसे पकड़ने या बात करने की कोशिश मत करें, बस वो जहाँ है उसके पास बैठ जाए। बिल्ली महसूस करेगी कि आप उसके लिए वक्त निकाल रहे हैं। धीरे से उसके सर पर या गाल के पास हाथ फेरें, ये उसे सुकून देता है। पहले वो आपसे दूर हटेगी, फिर थोड़ी देर बाद वापस आ जाएगी। यही उसका अंदाज मोहब्बत है। उसे वही चीज दें जो उसे सबसे ज्यादा पसंद हो, चाहे उसकी पसंदीदा फीड, फिश या चिकन ही क्यों ना हो। और हाँ, उससे बात करें। जी हाँ, बिल्लियां बातें समझती हैं। अगर आप उससे प्यार से बात करेंगे तो वो आपकी टोन को समझकर दिल से नाराजगी भूल जाएगी। कभी कभी बिल्ली बहुत देर तक नाराज